बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का रेसिपी बहुत ज़बरदस्त और शानदार है और सर्दी का तोड़ भी है और सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है। लाजिमी बात है कि इंसान सर्दियों में ऐसी चीज़ पसंद करता है जो उसे ठंड से बचाए और सेहत के लिए भी बेहतरीन चीज़ हो। तो आते हैं अपने असल मकसद की तरफ। नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ऐड करते हैं दूध पीने के सेहत पर असरात। सबसे पहले हम इस बात पर मुत्तफिक होते हैं कि दूध पीना कौन पसंद करता है कि जिसको इसके फवायद मालूम होते हैं, सिर्फ वही इसे पीना पसंद करते हैं। दूध पीने वाला शख्स दूध न पीने वाले से ज्यादा सेहतमंद होता है। हम उसके फवायद जानते हैं कि उसके हमारे सेहत पर कौन से असरात होते हैं। उसके बाद हम ऐड करते हैं सब्ज इलायची। इलायची को हर एक पसंद करता है। चाय में अगर इलायची न हो तो इसका मजा ही नहीं। उसके बाद हम ऐड करते हैं गुड़ हमने अपने हिसाब से शामिल करना है, आप चाहें तो कम ज्यादा कर सकते हैं। मौसम सरमा में कुछ ऐसी ग़िज़ाएं मौजूद होती हैं जिनका इस्तेमाल ठंड को भगाने के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। ऐसे ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से सर्दियों में होने वाली बीमारियों से बचा जा सकता है। ग़िज़ाए माहिरीन के मुताबिक सर्दियों में जहां बहुत सी मज़ेदार सब्जियों और फलों का इस्तेमाल बढ़ जाता है, वही ये मौसम गन्ने के रस से बने गुड़ खाने का भी फायदा होता है। गुड़ तासीर में गर्म और इफादियत में बेहतरीन ग़िज़ा के तौर पर समझा जाता है। गुड़ अगर दूध के साथ मिलाकर पिया जाए तो मजमूई सेहत पर इनके बेशुमार फवायद बढ़ जाती है। माहिरीन के मुताबिक गुड़ सफ़ेद चीनी के मुकाबले में 100 गुना ज्यादा बेहतर है। इसके बाद हमारे पास है बादाम। खुश्क मेवजात में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला फल बादाम अक्सर नाश्ते में खाया जाता है। उसे न सिर्फ पकवानों में इस्तेमाल किया जाता है बल्कि उसे मक्खन और दूध भी बनाया जाता है। बादाम का इस्तेमाल इसके फवायद सर्दियों में मजीद सूदमंद साबित हो सकते हैं क्योंकि इनमें ज़रूरी ग़िज़ाएं अज्जा पाए जाते हैं जो मजमूई सेहत के लिए नागुज़ीर करार दिए जाते हैं। के बाद हम ऐड करते हैं हल्दी का शुमार इन मसालों के है जो सेहत के लिए बेहद फायदेमंद समझे जाते हैं। अगर दूध की बात की जाए तो कैल्शियम की कमी दूध में पीने का मशवरा सबसे पहले दिया जाता है। आपने अक्सर लोगों को हल्दी दूध एक साथ मिलाकर पीता देखा होगा, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इसके बेहद फवायद भी हैं, जिसके बायस आपको भी इन दोनों को मिलाकर जरूर पीना चाहिए। हल्दी दूध को एनर्जी ड्रिंक माना जाता है और चोट लगने पर यह वही नुस्खा है जिसका इस्तेमाल हमारे दादी और नानी सालों से घरों में करती आ रही हैं। उसके बाद हम ऐड करते हैं खजूर को हमने पहले से ग्राइंड किया था तो हम इसमें ऐड करते हैं। खजूर इंसान के जोड़ों में दर्द और सूजन की तकलीफ में कमी करती हैं, बिलखुसूस सर्दियों के मौसम में जबकि ये मसला बकसरत पाया जाता है। ये सब चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो आपका गुड़ का रेसिपी तैयार है। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।